हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। तो दोस्तों मेरे फ्लिपकार्ट से 2 पार्सल आए हैं, तो चलिए अनबॉक्स करते हैं। तो दोस्तों एक पार्सल में सिंगल कुर्ती है और दूसरे में पूरा सेट है और दोनों ही मुझे बहुत ही पसंद आई। देखिए दोस्तों, इसका कलर भी बहुत प्यारा है और ये प्योर कॉटन कुर्ती है। इसे आप डेली वेयर में यूज कर सकते हैं। और दूसरा कुर्ता फुल स्लीव्स में है और ब्लैक और रेड के कॉम्बिनेशन में है। मुझे थोड़ा लूज है तो मैं फिट करवा लूंगी। इसका प्रिंट भी बहुत सुंदर है। दोस्तों मुझे इसमें एक थैंक यू नोट भी मिला। तो मुझे इन दोनों कुर्ते की फैब्रिक क्वालिटी, कलर और प्रिंट पसंद आया। आपको कैसा लगा कमेंट में जरूर बताना। और आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, ताकि मैं ऐसी प्यारी प्यारी वीडियोस आपके लिए ला सकूं। थैंक यू दोस्तों, बाय बाय।